बच्चों, आज हम हिंदी में भाषा माधुरी पढ़ेंगे। भाषा माधुरी पाठ 10 दो तोते पाठ के बारे में आज हम जानेंगे। पाठ को शुरू करने से पहले दिए गए कुछ कठिन शब्दों को हम जानेंगे, फिर हम पाठ को पढ़ना शुरू करेंगे और समझेंगे। कुछ कठिन शब्द हैं जिस प्रकार शिकार, रास्ता, नमस्कार, चारपाई और संगति। बच्चों, ये कहानी एक राजा और दो तोते के बारे में है। एक बार एक राजा जंगल में शिकार खेलने जाते हैं और शिकार खेलते खेलते वह अपना रास्ता भटक जाते हैं, मतलब रास्ता भूल जाते हैं और वो भूल कर गलती से एक गुफा की ओर चले जाते हैं। उस गुफा के पास एक आम का पेड़ है जिस पर एक हरे रंग का तोता बैठा है। राजा को देखते ही वो तोता जोर जोर से चिल्लाने लगा, लूटो मारो काटो पीटो, लूटो मारो काटो पीटो। यह सुनकर राजा वहां रुका नहीं। तोता थोड़ी दूर तक राजा का पीछा करते रहा और पीछा करते करते वो लगातार यह बोलता रहा, लूटो मारो काटो पीटो। पर राजा कुछ समझ नहीं पाया और राजा वहां से चलते रहा। वह तोते की बात सुनकर नहीं रुका। राजा चलते चलते एक झोपड़ी के पास पहुंचे। झोपड़ी के चारों ओर पेड़ था। उस पेड़ पर फिर एक हरे रंग का तोता बैठा था। राजा को देखते ही वह तोता मीठी आवाज में कहने लगा, बैठो, पानी पियो, खाना खाओ। तोते की आवाज़ सुनते ही उस झोपड़ी से एक साधु बाहर आए और वो बाहर आते ही राजा को उन्होंने नमस्कार किया और राजा को चारपाई भी दी बैठने के लिए। राजा उस चारपाई पे बैठ जाते हैं, पर राजा कुछ चिंतित दिखते हैं। तो साधु राजा से पूछते हैं, आप क्या सोच रहे हैं? तभी राजा जवाब देते हैं। साधु महात्मा को बताते हैं कि आज मैंने दो तोते देखे, दोनों अलग अलग बोली बोलते हैं। थोड़ी दूर पहले मुझे एक तोता मिला, वह मुझे देखते ही कहने लगा, लूटो मारो काटो पीटो। और अभी यहाँ भी मुझे एक तोता मिला जो मुझे देखते ही बोलने लगा, आओ बैठो, पानी पियो, खाना खाओ। पर मैं इन दोनों तोतों में अंतर क्या है यह समझ नहीं पा रहा हूँ। राजा की बात सुनकर साधु मुस्कुराए और बोले, यह सब तो संगति का असर है। ये दोनों तोते एक ही माँ के दो बच्चे हैं। पहले दोनों तोते मेरे पास थे, पर किसी प्रकार एक तोते को डाकू ले गए और वह एक तोता अब डाकू के पास है तो वह उसकी बोली बोलता है, और ये दूसरा तोता मेरे पास है तो यह मेरी बोली बोलता है। साधु की बात सुनते ही राजा यह समझ गया, अच्छा, यह तो संगति का असर है। अगर हम अच्छी संगति में रहते हैं तो हम अच्छी चीज़ों को सीखते हैं, और अगर हमारी संगति गलत होती है तो हम गलत काम और गलत रास्ते पे चलने लगते हैं। इसलिए बच्चों, हमें हमेशा अच्छी संगति को अपनाना चाहिए और हमेशा प्रयास करना चाहिए कि हम अपने आप को हर गलत संगति, हर गलत लोगों से खुद को दूर रखें और अपने आप को स्वच्छ और निर्मल बनाएं। Thank you so much. Again, we will meet again and I will see you again soon, children. Bye.